ये सबसे बेटर है, ये नज़ारा इधर दिख रहा है ना जो ये। और हाँ, बारिश के टाइम में या फिर ये हरे भरे हो जाते होंगे पेड़ ये वाले, और अच्छा लगता हो। और जितना ये हरा हरा दिख रहा है, देखो कितना अच्छा लग रहा है। नीचे वो गाड़ी से आ रहे हैं ना, उनके बनाए सब बन रहे हैं वीडियो। ये कैसी खड़ी है? और खराब वाली है ना? खराब वाली नहीं है, जो अभी आ रहा है जो। हाँ, उधर पार्किंग के लिए देखो जगह नहीं है, इतने दूर से पैदल जा रहे हैं। हाँ, उधर देखो पूरी फुल हो गई गाड़ियाँ। अब चलो किसी दिन रणथंभौर की छुट्टी मनाएं। प्लानिंग कर लें मुकेश भैया अपन।